शीतकाल में कफ कुपित होने से खांसी कफ का प्रकोप होने की शिकायत हो जाया करती है। खांसी रोग का घर मानी जाती है। उचित इलाज और परहेज करने पर भी यदि 7-8 दिनों तक खांसी बंद न हो तो फिर जांच करानी जरूरी हो जाती है। खांसी सूखी खांसी में परिवर्तित हो जाती है तो बहुत ही त्रासदायक होती है और जल्दी ठीक नहीं होती। यहाँ हम बता रहे हैं आपको खांसी या सूखी खांसी वातलिक कास जिसमें कफ अंदर जम जाता है, उसकी चिकित्सा का एक बहुत ही बढ़िया दवाई, इसका नाम है वासावले। अडूसा वासा जड़ी बूटी होती है। इसकी जड़ को मोटा कूट करके और 8 गुने पानी में उबाल करके उसका काढ़ा बना करके उतारें, उससे पीपली का महीन चूर्ण अच्छी तरह पीस कर मिला दिया जाता है। सुबह शाम 1-1 चम्मच गर्म पानी में डालकर पिएं या शहद में मिलाकर चाटें या इस अवले को चटनी की तरह बना कर रखें। बना बनाया मिलता है। इस अवले से खांसी, सांस, कफ के साथ रक्त खून का आना, उर क्षत, फेफड़ों में जख्म होना आदि रोग दूर होते हैं। पुरानी कफ जन्य खांसी दूर करने वाली यह उत्तम औषधि है। इसके सेवन से सांस नली की सूजन दूर होती है। छोटे बच्चों को जो हठेली खांसी, कुकर क्वास में 2 ग्राम अवले जरा से शहद में मिलाकर चटाने से कुछ दिनों में कुकर खांसी ठीक हो जाती है। निमोनिया, फ्लू आदि रोग भी ठीक हो जाते हैं। सूखी खांसी ठीक करने के लिए वासावले 2 रत्ती यव क्षार मिलाकर भी 3 बार डालने से खांसी का ठसका बंद हो जाता है। यह योग इसी नाम से बना बनाया भी मिलता है। ये वासावले मेरे पास है। ये वासावले देखिए, मैं ऋषि का वासावले ये 1-2 चम्मच सवेरे शाम ले सकते हैं। और इसकी पीने वाली दवाई भी आती है वास का सब, ये भी आप ले सकते हैं। पुरानी खांसी हो, नई खांसी हो, कैसी गर्मी की खांसी हो या कफ के साथ खून आना, इस प्रकार की कोई समस्या हो, इसका ये रामबाण इलाज है दोस्तों। ये आप आपके अपने पास के आयुर्वेद स्टोर से खरीद कर उपयोग कर सकते हैं। ये मेरे पास ऋषि का अन्य कंपनियों का भी आता है। ये क्लासिकल शास्त्रीय दवाई है। खांसी के लिए, गर्मी की खांसी के लिए, सूखी खांसी के लिए इसके साथ बराबर शहद मिलाकर भी ले सकते हैं। और अगर हल्का बुखार वगैरह हो तो इसके साथ सीतोफलादी चूर्ण भी मिलाकर लिया जा सकता है। ये सीतोफलादी चूर्ण 1 चम्मच वासावले 2 चम्मच और शहद 2 चम्मच मिलाकर लें तो जुकाम, खांसी, कफ बिल्कुल ठीक हो जाता है दोस्तों।